ध्यान से देखिए इस पक्षी को। इस मासूम से दिखने वाले पक्षी का नाम है सैंड ग्राउस, जो अपने पंखों से अपने बच्चों को पानी पिलाता है। लेकिन इसके साथ एक समस्या यह है कि ये भयंकर सूखे के टाइम पे अपने बच्चे देता है, जिससे इसको पानी की तलाश के लिए 20 से 30 किलोमीटर तक दूर तक जाना पड़ सकता है। और पानी तक पहुंचने के बाद ये अपनी छाती और अपने पेट के पंखों को पानी में अच्छे से भिगो लेता है, जिससे कि 15 से 20 ml तक पानी इसके पंखों में स्टोर हो जाता है। इसके बाद ये तेजी से उड़ता हुआ अपने बच्चों के पास जाता है ताकि पानी सूख ना जाए, और इसके बच्चे इसके गीले पंखों को चूस के अपनी प्यास को बुझाते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।